हेलो, वेलकम टू आवर चैनल चाइल्ड केयर एंड डेवलपमेंट। आज हम इस वीडियो में बात करेंगे कि घर पर बच्चे की सर्दी, खांसी, जुकाम कैसे सही करें। विंटर्स में बच्चों को होने वाली ये कॉमन प्रॉब्लम्स हैं। बार बार मेडिसिन्स देने से अच्छा है कि कुछ घरेलू उपचार किया जाए। इसके लिए हम घर पर बेबी मसाज ऑयल बना सकते हैं जो बेबी को इन सब प्रॉब्लम से छुटकारा दिलाएगा। इसे बनाने के लिए हमें चाहिए मस्टर्ड ऑयल, लहसुन और अजवाइन जो हर घर में आसानी से मिल जाएगा। इसे बनाने के लिए सबसे पहले एक पैन में मस्टर्ड ऑयल को गरम करेंगे। मीडियम फ्लेम पर गैस को ऑन रखें। उसके बाद इसमें 5-6 कलियां लहसुन की छीलकर और काट कर डालेंगे तथा उसे हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक भूनेंगे। इसके बाद इसमें 3 चम्मच अजवाइन डालकर उसे भी हल्का ब्राउन होने तक भूनेंगे। बीच बीच में इसे चम्मच से चलाते रहेंगे। फिर इसे छलनी की सहायता से छानकर किसी भी बर्तन में स्टोर कर लेंगे। इसके बाद जब भी बच्चे को सर्दी खांसी हो जाए तो इसे हल्का गर्म करके बच्चे के पैरों में मसाज कर देंगे। हल्के हाथ से उसकी चेस्ट पर भी इस ऑयल से मसाज करेंगे और थोड़ा सा ऑयल उसकी नाभि में डालेंगे। इससे बच्चे को तुरंत आराम मिलेगा।